गाइस ये ट्यूब की गाड़ी है, इसका हम लोग आज साइलेंसर खोल रहे हैं। इसमें दिक्कत ये है कि इसको बीम निकालने के बाद साइलेंसर खुलता है। ये देखिए गाइस इसका ट्यूब कितनी ऊपर है, इसका आज हम लोग साइलेंसर खोल रहे हैं। इसकी पूरी बीम निकलेगी बीच वाले की, तब साइलेंसर निकलेगा। साइलेंसर पूरा फट चुका है। ऐसे हम लोग गैस बिल्डिंग भी करवाएंगे। देख रहे हैं गाइस गाड़ी कितनी ऊपर उठी है। इनसे हम लोग बीम खोलेंगे, फिर इसका साइलेंसर निकलेगा। गाइस इसका ये साकअप निकलेगा, ये रबड़ भी निकल रही है। इसका पूरा सस्पेंशन बीम उतरेगी तब जाके इसका साइलेंसर निकलेगा। ये देखिए गाइस ये एक और जैक आ गया, ये साइलेंसर की रबड़ निकाल रहे हैं। देखिए गाइस काफ़ी आसान तरीके से ये निकल आया आपका बाहर। बहुत ही होनहार मिस्त्री है। ये साइलेंसर देखिएगा।